भाई मेरे दोनों बेटों के लिए सबसे अच्छी वाली चॉकलेट निकाल दो। बच्चों कौन सी चॉकलेट दूं? मुझे ये वाली चॉकलेट चाहिए। पापा मुझे वीडियो भी। को पूरा देखना मेरे दोस्त। अरे भैया एक पीस नहीं, 2 पूरे सब डब्बे दे दो तेजी। मेरे दोनों प्यारे बेटों को। लड़की और ठीक है भैया, उसका विवाह 400 सभी रुपए हो बेटे गए को आपके। बेटों से पापा मुझे भी। बिना तू नफरत क्या के करेगी इतनी महंगी चॉकलेट का? देख तू बस सकते घर में हो। झाड़ू मार, इस झाड़ू। हफ्ते पापा किसी प्लीज दिला दो ना। को ऐसे अरे ये मेरे 2 शेर बेटा अपने हैं, तू ऐसे सोतेली नहीं करना सोतेली ज्यादा चाहिए सगे मेरे बनने की दोस्तों, आप कोशिश देख मत सकते कर। हो गया रोने का नाटक शुरू। लो भाई इसको 1 रुपए की अपने टॉफी दे बेटे दो। सगे बेटों को देखो। चल आओ मेरे प्यारे चॉकलेट बेटो। का डब्बे पूरे दिलवा दिया और उसकी बेटी को 1 रुपए की टॉफी दिलवा दी। जबकि बेटी बेटी ही अरे होती क्या है पापा दोस्त। सारे सीधे चोट लगी बेटे है। हमेशा नहीं साथ देते माँ बाप का, लेकिन बेटियां बहुत साथ देती हैं माँ बाप का। पापा बेटों से बहुत ज्यादा कहीं बेटियां साथ देती हैं। दोस्तों आप देख सकते हो इस वीडियो में। मेरे पापा की चोट लग गई इस है। वीडियो ये अच्छा वीडियो बेटा। आपको अच्छी लगी तो लाइक कमेंट जरूर करना मेरे दोस्त। पापा अच्छा हुआ आपको थोड़ी सी देखते हैं इस वीडियो में आपको आप कितना लाइक शेयर कर सकते हैं दोस्तों। मुझे माफ कर दे बेटा।